Principles of Macroeconomics Part 2, Course Code BECC 134 ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕੁੱਲ ਪ੍ਰੋਟੀ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ। ਪਿਛਲੇ ਲੈਕਚਰ 'ਚ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕੁੱਲ ਮੰਗ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕੁੱਲ ਪ੍ਰੋਟੀ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪੂਰਤੀ ਵਰਕਰ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਵੱਖਰੀ ਵੱਖਰੀ ਕੀਮਤ 'ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਮਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਫਰਮ ਵਸਤੂਆਂ ਨੂੰ ਸਪਲਾਈ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਵਸਤੂਆਂ ਨੂੰ ਵੇਚਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪੂਰਤੀ ਕਰ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਪੂਰਤੀ ਹੈ ਇੱਕ ਫਰਮ ਦੁਆਰਾ ਉਹ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਸਟਰਕਚਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮਤਲਬ ਇਨਪੁੱਟ ਅਤੇ ਆਊਟਪੁੱਟ ਦੀ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਦੇ ਤਾਂ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟਰਕਚਰ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਕੀ ਫਰਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਪੂਰਨ ਪ੍ਰਤੀਯੋਗਤਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਓਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਜਾਂ ਇੱਕ ਅਧਿਕਾਰੀ ਪ੍ਰਤੀਯੋਗਿਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਓਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਜਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਓਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੀਆਂ। ਤਾਂ ਇਸ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸਪਲਾਈ ਕਰਵ ਹੈ ਉਹ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਕਰਵ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਕਰਵ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਵੱਖਰੀ ਵੱਖਰੀ ਕੀਮਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਅਰਥਵਿਵਸਥਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀ ਕੁੱਲ ਮਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਤੂਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਉਤਪਾਦਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਟੋਟਲ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਔਫ ਗੁੱਡਸ ਜਿਹੜੀ ਨੇ ਸਪਲਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ। ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਹੋਈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਫੈਕਟਰ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਫੈਕਟਰ ਹੈ ਪੂਰਤੀ ਵਰਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪੂਰਤੀ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ੋਰਟ ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੱਗ ਹੈ ਅਤੇ ਲੌਂਗ ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੱਗ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਨ ਹੈ ਡਿਫੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਕਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੇਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਕਲਾਸੀਕਲ ਅਤੇ ਕੇਂਜਨ ਵਿਊਜ਼, ਕਿ ਉਹ ਕਲਾਸੀਕਲ ਅਤੇ ਕੇਂਜਨ ਕੇਂਜ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਉਤਪਾਦਨ ਅਤੇ ਕੀਮਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੀ ਵਿਚਾਰ ਨੇ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਜੇ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰੀਏ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਆਫ ਐਂਡ ਇਕੋਨਮੀ, ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਪੂਰਤੀ ਵਰਕਰ ਹੈ ਕੁੱਲ ਪੂਰਤੀ ਵਰਕਰ ਹੈ ਇਹ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀਗਤ ਫਰਮ ਦੀ ਸਪਲਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ। ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਕਰਵ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਸਪਲਾਈ ਕਰਵ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮਾਰਕੀਟ ਸਪਲਾਈ ਕਰਵ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਵੱਖਰੀ ਵੱਖਰੀ ਫਰਮਾਂ ਦੁਆਰਾ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖਰੀ ਵੱਖਰੀ ਕੀਮਤ 'ਤੇ ਜਿੰਨੀ ਵਸਤੂਆਂ ਦੀ ਪੂਰਤੀ ਕਰਨ ਤਿਆਰ ਹੈ ਜਾਂ ਵਸਤੂਆਂ ਨੂੰ ਵੇਚਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੋੜ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕੁੱਲ ਪੂਰਤੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਕਰਵ ਹੈ ਇਹ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਕਈ ਫਰਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਿੰਪਲੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾਰਕੀਟ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਿਸਪੋਂਡ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਪੂਰਨ ਪ੍ਰਤੀਯੋਗਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਪੂਰਨ ਪ੍ਰਤੀਯੋਗਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਰਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕੀਮਤ ਨੂੰ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰਦੀਆਂ, ਕੀਮਤ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ। ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਮੋਨੋਪੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਫਰਮ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੀ ਕੀਮਤ ਆਪ ਨਿਰਧਾਰਿਤ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਕੁਝ ਫਰਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇੰਪਰਫੈਕਟ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੀਡਰਸ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਓਪਰੇਟ ਕਰਦੀਆਂ, ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ। ਤਾਂ ਇਹ ਫਰਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਤਪਾਦਨ ਅਤੇ ਕੀਮਤ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿਰਧਾਰਿਤ ਕਰਦੀਆਂ ਇਸ ਪਰਸੈਪਸ਼ਨ 'ਤੇ ਕਿ ਵਸਤੂਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੰਗ ਕਿੰਨੀ ਹੋਏਗੀ ਅਤੇ ਉਤਪਾਦਨ ਦੀ ਲਾਗਤ ਕਿੰਨੀ। ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪਰਫੈਕਟ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਫਰਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ 'ਤੇ ਰਿਐਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਸਪਲਾਈ ਹੈ ਉਹ ਮਾਰਕੀਟ ਫੋਰਸਿਸ ਦੁਆਰਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਿਰਧਾਰਿਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਓਵਰਆਲ ਪ੍ਰਾਈਸ ਲੈਵਲ ਜਿਹੜੀ ਚੇਂਜ ਹੈ ਉਹ ਇਨਪੁੱਟ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜ ਦੇ ਨਾਲ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੋ ਉਤਪਾਦਨ ਕਰਨ ਦੇ ਸਮੇਂ ਜਿਸ ਵੀ ਰਾ ਮਟੀਰੀਅਲ ਨੂੰ ਜਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਫੈਕਟਰਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਯੂਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਸਟ ਕਿੰਨੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਈਸ ਕਿੰਨੀ ਹੈ, ਉਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਵਸਤੂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੀਮਤ ਹੈ ਉਹ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ।
क्योंकि कई फॉर्म जो ने इकोनॉमी के प्राइसिस भी निश्चित कर दी है और उत्पादन भी निश्चित कर दी है। जिस तरह के सानू क्लियर है कि एग्रीगेट सप्लाई का जी है ट्रेडिशनल सेंस के जी है वह वर्ल्ड सप्लाई जी एग्जिस्ट नहीं कर रही, जी एग्जिस्ट कर रही है जी होने में पाई जाती है वह है प्राइस आउटपुट रिस्पोंस कर्व। फिर उत्पादन के मुताबिक प्राइस का की रिस्पोंस है, प्राइस के मुताबिक उत्पादन का की रिस्पोंस है। कोई भी कर्व जिहड़ी के प्राइस और आउटपुट के डिसीजनस ने एक इकोनॉमी के जिहड़ी भी टोटल फॉर्म्स ने उन्होंने एक निश्चित सरकमस्टांसिस दे विच दसदी है, उसनों असीं की कह रहे हैं आम तौर पर सप्लाई कर्व कह रहे हैं। तो जिहड़ियां प्राइस सैटिंग फॉर्म्स ने जिहड़ियां कीमत को निर्धारित कर रही हैं जिस तरह के इम्परफेक्ट कंपीटिशन मार्केट के विच उन्हां दी जिहड़ी व्यक्तिगत सप्लाई कर्व जिहड़ी है नहीं होंदी, क्योंकि ये फर्म जिहड़ियां ने चॉइस करते हैं चूज करते हैं आउटपुट भी और प्राइसिस भी सेम पॉइंट ऑफ टाइम के उत्ते। ठीक है, जे सप्लाई कर्व इन्हां दी एग्जिस्ट नहीं करते जी इम्परफेक्ट कंपीटिशन तो असी इन्हां दी सप्लाई कर्व जिहड़ी है वह ऐड नहीं कर सकते एग्रीगेट सप्लाई कर दी है नहीं बन सकती। इस करके इम्परफेक्ट कंपीटिशन जी एग्रीगेट सप्लाई कर जी है वह नहीं पाई जाती। हूँ क्लासिकल एंड केंजियन एग्रीगेट सप्लाई कर्व्स, क्लासिकल जो इकोनॉमिस्ट ने उन्होंने ओपिनियन यह है कि जिस इकोनॉमी के इन्हां दी थ्योरी लागू होंदी है उत्थे पूर्ण रुजगार की हालत पाई जाती है और रिसोर्स जिहड़े ने सारी फर्म से पूरी तरह इंप्लॉयड ने यूज किए जाते हैं, जिहड़ी मैनुफैक्चरिंग यूनिट्स ने जिहड़ियां फर्म्स उत्पादन कर रही हैं वो अपनी पूरी कपैसिटी के मुताबिक जिहड़ा है उत्पादन कर रही हैं। जदों अर्थव्यवस्था पूरी पूर्ण रुजगार से ओपरेट कर रही हो, मतलब जिन्ना उत्पादन मैक्सिमम हो सकता उन्ना उत्पादन हो रहा हो, उत्पादन विच होर वाधा जिहड़ा है संभव नहीं है। तो जेकर डिमांड दे विच कुल मंग दे विच वाधा किया जाए तो मतलब कि मंग वधन के नाल कुल उत्पादन तो वध नहीं सकता। क्यों नहीं वध सकता? क्योंकि इकोनॉमी ऑलरेडी पूर्ण रुजगार से ओपरेट कर रही है, तो उस हालत के कुल मंग बढ़ने के नाल सिर्फ कीमत बढ़ेगा और उत्पादन जरा वो सेम रहेगा। तो इस तरह कुल मंग बढ़ने के नाल उत्पादन में वाधा नहीं होता, कीमत में वाधा होता है। जे कुल मंग में कमी हो प्राइस के कमी होएगा और वेज रेट के की होएगी कमी होगी। तो जो प्राइस कमी होएगी तो वो डिमांड जी है गुड्स और सर्विस की डिक्रीज होएगी, इसी तरह जो वेजिस कमी होएगी तो उस जी डिमांड फॉर लेबर है वह की है इनक्रीज होगी। तो इस तरह प्राइसिस घटन के नाल वेजट घटन के नाल जी इंप्लॉयमेंट की रिसोर्स रिसोर्सिस ने फुली इंप्लॉयड हो जाएंगे और इकोनमी के फुल इंप्लॉयमेंट जी है प्राप्त होगी। तो इस तरह ये इंडिकेट करता है कि सेम अमाउंट ऑफ गुड्स मतलब समान जी वस्तु की मात्रा है वह सप्लाई की जाएगी वट एवर द प्राइस लैवल। तो इस उत्पादन के पद्धर असी फुल इंप्लॉयमेंट लैवल जोड़ा है कह रहे हैं जी पोटेंशियल जी डी पी जी है कह रहे। तो इस केस के जी एग्रीगेट सप्लाई कर्व है वो वर्टिकल होती है, वाई एक्सिस के पैरल होती है। तो इस जी वर्टिकल सप्लाई कर्व है एग्रीगेट सप्लाई कर्व है दैट इज द क्लासिकल एग्रीगेट सप्लाई कर्व, क्योंकि असं मानते हैं कि रिसोर्स जोड़े ने फुली इंप्लॉयड ने इकोनॉमी फुल इंप्लॉयमेंट लैवल पर की कर रही है ओपरेट कर रही है। तो जरा
ओरिजिन ऑफ केंजियन एग्रीगेट सप्लाई कर्व है, इसका जो ओरिजिन है मतलब जी शुरुआत है वो ग्रेट डिप्रैशन जो महामंदी काल का समा आया से जो जी वास्तविक उत्पादन है बहुत सारी अर्थव्यवस्था के पोटेंशियल आउटपुट के नालों घट से जिन्नी एक अर्थव्यवस्था उत्पादन हो सकता उस तो उत्पादन जोड़ा है घट सेगा बहुत सारी अर्थव्यवस्था तो उस हालत के केंज ने सुजैसट किया कि आउटपुट नी इनक्रीज कर सकते हैं बिना प्राइस के इनक्रीज किए जे असी कैपिटल और लेबर जी बेकार पी है उसको जो यूज कर लिए तो केंज ने यह कहा कि प्राइस जो फ्लैक्सीबल नहीं होंगी लचकदार नहीं होंगी कीमत जीडिया जिस तरह क्योंकि फ्लैक्सीबल जी प्राइस लैवल है या फ्लैक्सीबल वेज रेट जोड़ा है वह क्लासीकल इकोनोमिस्ट ने मनिया उन्होंने मुताबक कुछ जीडिया सर्टन रिजिडिटी जी है निश्चितता जी है प्राइस के वेज रेट के पाई जाती है स्पैशली असी वेज रेट को घटा नहीं सकते बता सकते हैं फ्लैक्सीबल जो है भी तो वेज रेट जोड़े ने अपर डायरेक्शन फ्लैक्सीबल है डाउनवर्ड डायरेक्शन वेज रेट जोड़े ने फ्लैक्सीबल नहीं है। शॉर्ट रन के उन्होंने मुताबक जड़िया फर्म्स ने और रिलक्टेंट होंगे ने वो इनकार करते हैं प्राइस के चेंज करने ईवन जो डिमांड जी है बच जाए या डिमांड जो घट जाए एटलीस्ट जी है फॉर ए लिटल वाइल जे आउटपुट जो इनक्रीज कर दे या डिक्रीज कर दे तो वह प्राइस के चेंज नहीं कर दी जिस एग्रीगेट सप्लाई कर जी है लगभग की होंगी है फ्लैट होंगी मतलब फ्लैट वेज वो एक्स एक्सिस के पैरल है होरिजेंटल होंगी जो की पॉइंट है शो केंजियन एनालिसिस के वो ये कहते हैं कि अल्पकाल के प्राइस जो करंट लैवल ऑफ जी डी पी तो अनअफेक्टेड होंगे जो भी जी डी पी हो चाहे घट है चाहे वाद है प्राइस लैवल जरा दैट विल रिमेन द सेम तो इस तरह शॉर्ट रन केस के मुताबिक एग्रीगेट सप्लाई कर्व जी है वह हॉरिजॉन्टल है इसमें असं केंजियन सप्लाई कर्व जी है वह कह रहे हैं तो इसका मतलब की होया नटशेल क्लासीकल अर्थशास्त्र के मुताबिक क्योंकि इकोनमी के सारिया फॉर्म जी ने वो अपनी पूरी कपैसिटी के मुताबिक ऑपरेट कर रही है रिसोर्स में पूरी तरह यूज कर रही है और इकोनमी में फुल इंप्लॉयमेंट की स्थिति पाई जाती है इस करके एग्रीगेट सप्लाई जी है वह वर्टिकल होंगी है पैरेलल टू वाई एक्सिस होंगी है जे कुल मांग बढ़ भी जाए तो उत्पादन में वाधा नहीं होगा सिर्फ कीमतों में वाधा होगा जे उत्पादन कुल मांग घट जाती है तो कुल मांग घट जाती है तो कुल मांग घटन के नाल प्राइस जी है बचेगी मांग जे कुल मांग घट जाती है घट मांग घटन के नाल प्राइस जी है वह भी घट जाएगी जो प्राइस घट जाएगी तो डिमांड जी है बचेगी जो डिमांड बचेगी इस तरह ही जो वेज रेट घट जाएंगे तो वर्कर्स की डिमांड जी ज़्यादा हो जाएगी इस तरह फुल इंप्लॉयमेंट जोड़ा है इकोनमी के स्थापित हो जाएगा लेकिन केंज अपने एनालिसिस के अल्पकाल की स्थिति को लेकर चल रहे हैं उन्होंने मुताबिक जो प्राइस उत्ते वेज जो फ्लैक्सीबल नहीं होंगे तो उन्होंने मुताबिक शॉर्ट टर्म के जी एग्रीगेट सप्लाई कर रहा है वह पैरेलल टू एक्स एक्सिस होंगी है होरिजॉन्टल होंगी है तो करंट लैवल की इनकम का जी डी पी का वस्तु की कीमत पर कोई प्रभाव जोड़ा है वो नहीं पैदा तो असी इस तो यह कंकलूड कर रहे हैं कि केंज के मुताबिक एक्सेस कपैसिटी जी है या आइडल कपैसिटी जी है इकोनमी के पाई जाती है क्लासिकल के मुताबिक आइडल कपैसिटी जी है वह नहीं पाई जाती आइडल मैंने एक वाधू उत्पादन की शक्ति जी है वह केंज के मुताबिक पाई जाती है क्लासीकल के अर्थशास्त्र मुताबिक नहीं पाई जाती केंज के मुताबिक जी एक्सेस कपैसिटी है
ਉਹ ਜਦੋਂ ਡਿਮਾਂਡ ਵੱਧਦੀ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਤਪਾਦਨ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਯੂਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਉਤਪਾਦਨ ਦਾ ਵਾਧਾ ਹੈ, ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦਾ ਪੱਧਰ ਵੱਧਦਾ ਹੈ, ਪਰੰਤੂ ਕੀਮਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਕਲਾਸੀਕਲ ਇਕੋਨੋਮਿਸਟ ਇਹ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪ੍ਰਾਈਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਚੇਂਜ ਹੋਏਗੀ ਮੰਗ ਵਧਣ ਦੇ ਨਾਲ, ਲੇਕਿਨ ਵਿਦਆਊਟ ਐਨੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਇਨ ਦਾ ਆਊਟਪੁੱਟ ਲੈਵਲ। ਅਤੇ ਕੇਂਜ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪ੍ਰਾਈਸ ਚੇਂਜਿਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਪ੍ਰਾਈਸ ਵੀ ਚੇਂਜ ਹੋਏਗੀ, ਪ੍ਰਾਈਸ ਵੀ ਵਧੇਗੀ ਅਤੇ ਆਊਟਪੁੱਟ ਦਾ ਲੈਵਲ ਵੀ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਵਧੇਗਾ। ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਸ਼ੋਰਟ ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਂਜ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤਾ, ਹੁਣੇ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕੇਂਜ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸ਼ੋਰਟ ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਹੋਰੀਜ਼ੋਂਟਲ ਹੋਏਗੀ, ਪੈਰਲਲ ਟੂ ਐਕਸ ਐਕਸਿਸ ਹੋਏਗੀ। ਇਹ ਇੰਡੀਕੇਟ ਕਰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਵਸਤੂਆਂ ਦੀ ਪੂਰਤੀ, ਵਸਤੂਆਂ ਦੀ ਮਾਤਰਾ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਵੇ, ਡਿਮਾਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਵਾਧਾ ਘਾਟਾ ਹੋਵੇ, ਪਰੰਤੂ ਕੀਮਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਸੇਮ ਰਹੇ। ਇਸਦੇ ਪਿੱਛੇ ਰੀਜ਼ਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਕੋਨਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਸੈਸ ਕਪੈਸਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੈਪੀਟਲ ਅਤੇ ਲੇਬਰ ਨੂੰ ਹੋਰ ਯੂਜ ਕਰਕੇ ਉਤਪਾਦਨ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਪਰੰਤੂ ਕੀਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਕੋਨਮੀ ਹੈਜ਼ ਦਾ ਫੈਕਟਰੀ ਆਫ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਟੂ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਦਾ ਕਰੰਟ ਲੈਵਲ ਆਫ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ। ਕਿਉਂਕਿ ਅਰਥ ਵਿਵਸਥਾ ਵਿੱਚ ਅਨਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਰਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਲੇਬਰ ਯੂਜ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਬਿਕੋਜ ਐਟ ਦਾ ਕਰੰਟ ਵੇਜ ਰੇਟ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਰਮ ਬਿਲੋ ਕਪੈਸਿਟੀ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਬਿਨਾਂ ਐਕਸਟਰਾ ਕੋਸਟ ਤੋਂ ਜਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਐਕਸਟਰਾ ਕੋਸਟ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਕੈਨ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਦਾ ਆਊਟਪੁੱਟ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਰਕਮਸਟਾਂਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੀਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਘੱਟ ਹੋਏਗਾ। ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਰਵ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੇਂਜਿੰਗ ਸਪਲਾਈ ਕਰਵ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਹਿ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ੋਰਟਰ ਵਿੱਚ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਾਲੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਐਵਰੇਜ ਕੋਸਟ ਆਫ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹੈ ਫਾਰਮ ਦੀ, ਬਹੁਤ ਉਤਪਾਦਨ ਲਾਗਤ ਹੈ ਫਾਰਮ ਦੀ, ਉਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਜਿਊਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨੋਟ ਟੂ ਚੇਂਜ, ਮਤਲਬ ਉਤਪਾਦਨ ਦੀ ਉਸ ਲਾਗਤ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਜਦੋਂ ਉਤਪਾਦਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜ ਹੋਵੇ। ਅਤੇ ਫਾਰਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵਿਲਿੰਗ ਹੋਣਗੀਆਂ ਟੂ ਸਪਲਾਈ ਐਜ ਮੱਚ ਐਜ ਇਟ ਇਜ਼ ਡਿਮਾਂਡਡ ਐਟ ਦਾ ਐਗਜਿਸਟਿੰਗ ਪ੍ਰਾਈਸ ਲੈਵਲ। ਜਿੰਨੀ ਡਿਮਾਂਡ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜ ਹੋਏਗੀ ਉਸਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਫਾਰਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਸਪਲਾਈ ਕਰਨਗੀਆਂ ਵਰਤਮਾਨ ਕੀਮਤ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਅਤੇ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਕਰਵ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਟਸ ਲਾਈਕਲੀ ਟੂ ਬੀ ਹੋਰੀਜ਼ੋਂਟਲ, ਜਦੋਂ ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਹੋਏਗਾ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਹੋਏਗਾ ਉਦੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਰਵ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪਾਈ ਜਾਣ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਇਕੋਨਮੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੂਰੀ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਪੂਰੀ ਕਪੈਸਿਟੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਓਪਰੇਟ ਨਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਦੇਅਰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸਾਈਕਲ ਦੀਆਂ ਦੋ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਫੇਜਿਸ ਨੇ, ਇੱਕ ਐਕਸਪੈਂਸ਼ਨ ਇੱਕ ਰਿਸੈਸ਼ਨ, ਇੱਕ ਤੇਜ਼ੀ ਕਾਲ ਇੱਕ ਸੁਸਤੀ ਜਾਂ ਮੰਦੀ ਕਾਲ। ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਫੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਓਵਰਆਲ ਆਊਟਪੁੱਟ ਹੈ ਇਕੋਨਮੀ ਦੀ ਉਸਦੀ ਟੈਂਡੈਂਸੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪ੍ਰਵਿਰਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਘਟਣ ਦੀ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਇਕੋਨਮੀ ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਫੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇਕੋਨਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਸੈਸ ਕਪੈਸਿਟੀ ਵਾਧੂ ਉਤਪਾਦਨ ਸ਼ਕਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਫਰਮ ਜਦੋਂ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਇਕੋਨਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੂ ਬੀ ਸ਼ੋਰਟ, ਤਾਂ ਉਹ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ, ਉਹ ਚੂਜ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਟੂ ਹੋਲਡ ਐਕਸੈਸ ਕਪੈਸਿਟੀ। ਅਤੇ ਇਨ ਦੈਟ ਕੇਸ ਜੇ ਡਿਮਾਂਡ ਇਨਕਰੀਜ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਰਮ ਆਪਣਾ ਉਤਪਾਦਨ ਇਨਕਰੀਜ ਕਰਨਗੀਆਂ ਮੱਚ ਮੋਰ ਦੈਨ ਦਾ ਇਨਕਰੀਜ ਇਨ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ, ਮਤਲਬ ਜਿੰਨੀ ਕੀਮਤ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਹੋਏਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਤਪਾਦਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਵਾਧਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਕਰਵ ਇਨ ਦਾ ਲੌਂਗ ਰਨ। ਤਾਂ ਕਲਾਸੀਕਲ ਅਰਥਸ਼ਾਸਤਰ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਕਰਵ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਵਰਟੀਕਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਿ ਇਕੋਨਮੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਫੁੱਲ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਲੈਵਲ ਆਫ ਆਊਟਪੁੱਟ 'ਤੇ ਓਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਕਲਾਸੀਕਲ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਇਸ ਅਜੰਪਸ਼ਨ 'ਤੇ ਆਧਾਰਿਤ ਹੈ ਕਿ ਲੇਬਰ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਕੁਲੀਨੀਅਮ ਸੰਤੁਲਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਫੁੱਲ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੈ।
रोजगार के पद्धर से जे सर्टन सैक्टर ऑफ द मनुफैक्चरर्स डिमांड जी ज़्यादा होगी तो इस जी वस्तु की कीमत है वह की ज़्यादा हो जो एक सैक्टर के ग्रोथ ज़्यादा होगी मंग बदल के नाल तो की करेगा अपनी इनवैसटमेंट की है ज़्यादा करेगा मशीन परचेज करके ज़्यादा मटेरियल परचेज करके ज़्यादा लेबर लगा के ज़्यादा इनपुट में यूज करके इस होगा तो जी फैक्टर जो प्रोडक्शन है उसके साइड इफेक्ट होएगा अवे फ्रॉम द लो डिमांड सैक्टर्स टू द हाई डिमांड सैक्टर्स जिते डिमांड ज़्यादा होएगी तो उतों लो सैक्टर डिमांड तो हाई सैक्टर डिमांड से जी शिफ्टिंग है फैक्टर की वह होएगी लेकिन हाई डिमांड फॉर गुड्स एंड सर्विस इकोनमी के ज़्यादा है सैक्टर द फैक्टर जो प्रोडक्शन ऑलरेडी इंप्लॉयड मतलब कि घट मंग वाले खेत्र तो वध मंग वाले खेत्र के फैक्टर जो प्रोडक्शन कर सकते हैं लेकिन इकोनमी जो ऑलरेडी फुल इंप्लॉयमेंट से ऑपरेट कर रही है तो उस हालत उत्पादन को बढ़ाने का कोई तरीका नहीं है इस जी कीमत है वह ज़्यादा हो जाएगी और सप्लाई जी इनक्रीज नहीं होगी क्योंकि फैक्टर जो लो डिमांड तो हाई डिमांड से शिफ्ट नहीं कर सकते क्योंकि इकोनमी ऑलरेडी ऑपरेट कर रही है फुल इंप्लॉयमेंट के लैवल तो लैवल ऑफ आउटपुट जोड़ा है कोरसपोंडिंग टू द लैवल ऑफ फुल इंप्लॉयमेंट इस असं पोटेंशियल जी डी पी जिस तरह वाई स्टार कहने डायग्राम से दिखाया गया तो वाई स्टार या ओ वाई स्टार इस असं पोटेंशियल जी डी पी कह रहे हैं तो पोटेंशियल जी डी पी का मतलब कि इकोनमी के जिन्ना मैक्सीम उत्पादन हो सकता है तो अर्थव्यवस्था उस लैवल उत्ते ओपरेट कर रही इस जी शॉर्ट रन एग्रीगेट सप्लाई कल के असी अज्यूम करते हैं कि वेजिस जोड़े ने रिजिड है वो कोई तब्दीली नहीं होंगी प्राइस भी कोई चीज़ नहीं होंगी इसका मतलब यह नहीं है कि हमेशा के लिए जो वेजिस ने प्राइस जोड़े ने स्थिर रहेंगे स्टिकी रहेंगे समय के मुताबिक ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम तो वेज जोड़े ने प्राइस के मुताबिक एडजस्ट कर रहे हैं जो वर्करस निगोशिएट करते हैं फॉर्मूला ओवर देयर वेजिस तो वो उन्होंने दो इशूज होंगे कि प्राइस राइज इन द रीसेंट पास्ट कि पिछले समय के जी रीसेंटली कीमत में वाधा होया आने वाले समय के कीमत किनी बदलने की उम्मीद है तो इन दोनों चीज़ों को ध्यान च रखते हुए वेज जोड़े ने फिक्स किए जाते लोंग रन के इनपुट प्राइस जो चेंज कर रही है तब्दील होती है एग्जैक्टली द सेम रेट एज द आउटपुट प्राइस जिमें उत्पादन की कीमत तब्दीली होती है उन्नी ही इनपुट प्राइस के चेंज होती है इस तरह एग्रीगेट सप्लाई कर्व जी है वह वर्टिकल होंगी तो इस तरह एक्चुअल आउटपुट इन द लोंग रन पोटेंशियल आउटपुट की होंगे बराबर मतलब जिन्ना मैक्सिमम उत्पादन एक इकोनमी हो सकता है तो लोंग रन के उन्ना उत्पादन जोड़ा है वह होंगे पोटेंशियल आउटपुट और एक्चुअल आउटपुट के कोई अंतर जोड़ा है वह नहीं पाएगा शिफ्ट इन द लोंग रन एग्रीगेट सप्लाई का जोड़ा पोटेंशियल आउटपुट है ऐसा नहीं कि हमेशा लिए स्थिर रहा इस समय के मुताबिक असं तब्दील कर सकते हैं तो किस तरह जो पोटेंशियल आउटपुट है जो इकोनमी ऑलरेडी फुल इंप्लॉयमेंट लैवल से ओपरेट कर रही है तो इस उत्पादन को असं किवें चेंज कर सकते हैं तो इस चेंज कर सकते हैं असं जो क्वांटिटी ऑफ लेबर इनक्रीज कर दिए स्टॉक ऑफ कैपिटल इनक्रीज कर दिए कुदरती साधनों के जो स्टॉक ने उन्होंने चेंज कर उत्पादन की जी टेक्नोलॉजी है उस सुधार कर तो ग्रोथ के दो सोर्सिस है ज्यादा असी इनपुट की ग्रोथ कर लिए उत्पादन की तकनीक सुधार कर लिए तो पोटेंशियल जी डी पी जो है
समय के मुताबिक जरा है वो इनक्रीज करता है बिकॉज ऑफ द एक्युमुलेशन ऑफ रिसोर्सिस और इन द बाय द एडवांसमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी। ज़्यादा मशीनरी, ज़्यादा बिल्डिंग, ज़्यादा रॉ मटीरियल यूज करके असी पोटेंशियल आउटपुट के वाधा कर सकते तो ये जो इनपुट ने प्रोडक्शन कपैसिटी जी है इकोनमी के वाधा कर रहे जो अदर सोर्सिस हैं जिस तरह टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस वो भी समय के मुताबिक जी है चेंज होगी जिसके नाल इकोनमी भी जी प्रोडक्शन कपैसिटी है वो वाधा होगा। जिस तरह जो हम पहला कंप्यूटर जो शुरू हुए सी भारत के उदो कंप्यूटर की जी नेचर है वो अलग से लेकिन जो कंप्यूटर असं अजक यूज कर रहे हैं वह बड़े पावरफुल कंप्यूटर हैं। मोबाइल फोन जो ने लगातार जी इंप्रूवमेंट होंगी जा रही तो इस तरह जी टेक्नोलॉजी में जी इंप्रूवमेंट है तो ये जी प्रोडक्टिव एफिशंसी है वो वाधा होंगे और फर्म्स सेम लैवल ऑफ इनपुट यूज करके उत्पादन वाधा कर सकते हैं। तो इस तरह जी पोजिशन ऑफ एग्रीगेट सप्लाई है वो राइट हैंड साइड से जी है मूव कर जाती है जे असी इनपुट में ज़्यादा यूज करिए जा टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस हो जाए जा इनपुट और टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस दोनों के इंप्रूवमेंट हो जरा पोटेंशियल आउटपुट के इनक्रीज है ये प्राइस लैवल पर जरा डिपेंड नहीं करता जिस तरह की असी डायग्राम से देख रहे हैं कि 5.4 डायग्राम के जी लोंग रन एग्रीगेट सप्लाई कर रहा है वो Y1 पोटेंशियल तो Y2 पोटेंशियल से शिफ्ट कर देती है बाय इफ वी इनक्रीज द लेवल ऑफ मतलब इनक्रीज द यूज ऑफ इनपुट और इनक्रीज द मतलब इम्प्रूव द टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस। तो हम अस डिस्कस करते हैं मीडियम या मध्यम समा की होंगे जिस दे विच इकोनमी जी है वो एडजस्ट कर लेंदी है अपने फिक्स इनपुट से कैपिटल टू इट्स लोंग रन लैवल। मैक्रो इकोनॉमिक्स दे विच जनरली असी 5 to 10 years नू मीडियम रन इतना कोई हार्ड एंड फास्ट तो नहीं है पर जनरली 5 to 10 years नू असी मीडियम रन मीडियम टाइम जरा है यूज कर रहे हैं। तो एग्रीगेट सप्लाई कर्व लोंग रन दे विच वर्टिकल है जिस तरह क्लासिकल इकोनॉमिस्ट कहते हैं और शॉर्ट रन च क्लासिकल केस के मुताबिक ये एग्रीगेट सप्लाई कर्व जी है वह होरिजोंटल है। तो जी एग्रीगेट सप्लाई कर्व मीडियम रन दे विच वो इन दोनों के विचकार पाई जाती है दैट्स इट्स अपर स्लोपिंग जिस तरह डायग्राम दे विच ए अते बी ए तो बी ये साढ़े को शॉर्ट रन की एग्रीगेट सप्लाई कर्व दैट इज द केनियन रेंज अते सी डी जी है वह क्लासिकल रेंज है दैट इज इन द लोंग रन अते बी अते सी पोर्शन दैट इज द मीडियम एग्रीगेट सप्लाई कर्व। तो जो फर्म्स की मंग बढ़ती है वस्तुओं से सेवाओं की तो दे रिस्पोंड फॉर प्रोड्यूसिंग मोर इन द शॉर्ट रन अते एग्रीगेट आउटपुट जड़ा है वह इनक्रीज कर रहा है अते फर्म अते इकोनमी जड़े ने वह फुल कैपैसिटी के क्लोजर जड़े ने मूव कर रहे ऐसा पॉसिबल नहीं है कि पूरी इकोनमी जी है सडनली फुल इंप्लॉयमेंट लैवल पर पहुँच जाए कुल मंग वधन दे नाल जदों कुल मंग दे विच वाधा हुंदा है तो फर्म जड़ियां ने वह शुरू दे विच उत्पादन दे विच वाधा शुरू कर दें अते कुल मंग बढ़ी जाती है अते फर्म जड़ियां ने उत्पादन दे नाल कीमतां विच वाधा करी जांदी तो फर्म जड़ियां ने वह अपना थोड़े समय दे विच अपनी पूरी कपैसिटी जड़ी है कपैसिटी ते पूर्ण उत्पादन कपैसिटी ते नहीं पहुँच सकती क्योंकि सानू पता है बहुत सारे रुकावटां ने अपनी फुल कपैसिटी ते ऑपरेट करन दे लई रॉ मटीरियल दी अवेलेबिलिटी है साढ़े कोल इंफ्रास्ट्रक्चर दी अवेलेबिलिटी है
पावर की अवेलेबिलिटी, इलेक्ट्रिसिटी की अवेलेबिलिटी, इस तो अलावा कुछ इनपुट जिस तरह कैपिटल है, टॉप मैनेजमेंट जो थोड़े समय के स्थिर होंगे, तो कुछ फर्म और इंडस्ट्रीज की जी मैक्सिमम लिमिट है वो उत्पादन करने की पहला प्राप्त हो जाती है, तो इस करके उन्होंने एग्री सप्लाई करने कोई किंक कोई कट नहीं हुई। तो साइमल्टेनियसली जदों उत्पादन बढ़ेगा तो नैचुरली उत्पादन ज़्यादा करने ज़्यादा लोगों को रुजगार मिलेगा और उस जी अनइंप्लॉयमेंट रेट है इकोनमी के घट जाएगा, लोगों को रुजगार मिलना शुरू हो जाएगा और असं फुल कपैसिटी के लैवल वालों मूव करें किसी उत्पादन के लैवल के उत्ते जिस तरह डायग्राम से वाई स्टार दिखाया गया, ये फुल कपैसिटी या पोटेंशियल आउटपुट को शो कर रहा है। ये सारी फर्म्स लिए पॉसिबल नहीं होगा कि वह एक्सपेंड करे, क्योंकि सारे फैक्टर जो प्रोडक्शन जोड़े ने मूव नहीं कर रहे। जे सारे फैक्टर जो प्रोडक्शन फुली इंप्लॉयड होन लोंग रन दे विच तां फर्दर जिहड़ा एक्सपेंशन जिहड़ी है पॉसिबल नहीं है। अते इस लैवल दे उत्ते 22 स्टार दे उत्ते जिहड़ी भी प्राइस लैवल है उस लैवल प्राइस लैवल दे उत्ते जो भी आउटपुट है दैट इज द फुल कैपेसिटी आउटपुट, अते उस तो बाद जे कुल मंग दे विच वाधा हुंदा है तां कीमतां दे विच वाधा होएगा, उत्पादन दे विच वाधा नहीं होएगा, रुजगार के वाधा नहीं होगा। तो असं पहला दस चुके हैं कि ए बी सैगमेंट जोड़ा है वह फ्लैटर पोर्शन है कैनियन जोन है, सी डी जो पोर्शन है ये स्टीपर पोर्शन है क्लासिकल जोन है, इन दोनों के जोड़ा एरिया है बी सी पोर्शन है ये इंटरमीडिएट जोन है या मीडियम जोन जोड़ा कह सकते हैं। तो ड्यूरिंग रिसेशन जी इकोनमी जी है वो फ्लैट पोर्शन चो ऑपरेट करती है, ए बी पोर्शन चो ऑपरेट करती है, मैक्सिमम असी केस क्लासिकल के मुताबिक वाई जीरो लैवल से ऑपरेट करते हैं इन द लोंग रन। हूँ जी स्लोप ऑफ द मीडियम रन एग्रीगेट सप्लाई कर्व, इनपुट प्राइसिस के उत्ते आउटपुट इनपुट प्राइस के तब्दीली होने के आउटपुट रिस्पो की प्राइस लैवल पर की चेंज होंगी है की रिस्पोंस होंगे, तो ये जरा डिफरेंस है ये डिफरेंस जरा है क्लासिकल और केंजन व्यूज का डिफरेंस है। तो सानू पता है कि क्लासिकल इकोनॉमिस्ट के मुताबिक प्राइस चेंजेस जी कि प्राइस कितनी चेंज होनी है इन्हों का सानू पहला तो अंदाजा फुली एंटीसिपेटेड, यदा मतलब जी एक्सपैक्टेशंस जीडिया ने प्रोड्यूसर दाउस होल्ड दियाँ उन्होंने सानू पता है। उदाहरण के तौर पर जो प्रोड्यूसर एक्सपैक्ट करता है कि प्राइस जीडिया ने 10% इनक्रीज करनी है कमिंग ईयर के प्राइस के जो इनक्रीज है एग्जैक्टली 10% होगा ना इस तो घट ना इस तो ज़्यादा, मतलब वो पहले तो एंटीसिपेट कर सकता है राइजिंग प्राइस लैवल या डिक्रीजिंग प्राइस लैवल और चेंजिंग प्राइस लैवल। लेकिन केंज यह कहता है कि प्राइस लैवल को पहले तो पूरी तरह असं एंटीसिपेट नहीं कर सकते, उन्होंने अंदाजा पूरी तरह नहीं लगा सकते, कुछ एक समय का अंतर होता है जो इनपुट की प्राइस चेंज होती है आउटपुट की प्राइस चेंज होती है। जो कच्चे माल की कीमत में तब्दीली होती है तो उत्पादन के तब्दीली उस समय नहीं होती, एक टाइम लगता है एक समा लगता है कि आउटपुट की प्राइस कदों चेंज हो। दूसरे शब्द असं कह सकते हैं कि वेज रेट जोड़ा है वो स्टिकी होता है वो तब्दीली जल्दी नहीं होती, इसके कई रीजनस उन्होंने मुताबिक एक रीजन तो यह है कि जो मौद्रिक मजदूरी दर है ये स्लो होंगे इकोनॉमिक कंडीशंस विच चेंजेस के मुताबिक चेंज नहीं होंगी, उसके मुताबिक इमीजिएटली चेंज नहीं होंगी, जड़ी है
क्योंकि वर्कर्स अते फार्म दे लॉन्ग रन दे कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे तो बेसिस जिहड़े ने यूजुअली जिहड़े ने आम तौर पर पहले तो ही फिक्स किए जाते हैं कि तुहाडे 5 साल तक 2 साल तक 3 साल तक 1 साल तक कीमत किन्नी बेसिस जिहड़े ने किन्ने होंगे तो इस करके प्राइस लैवल के मुताबिक बेसिस जिहड़े ने चेंज नहीं होंगे। तो दूसरा जिहड़ा है जिहड़ियां फॉर्म्स जिहड़ियां ने प्राइसिस नूं एडजस्ट करन दे लई उन्हां नूं अपनी जिहड़ी कोस्ट है करनी पैंदी खर्च करना पैंदा। तां जिस तरह उदाहरण दे तौर ते एक रेस्टोरेंट दे विच मान लो मार्केट दे विच वेजिटेबल दीआं प्राइसिस ने फ्रीक्वेंटली चेंज हो रही, सब्जी दी कीमतां विच जल्दी जल्दी चेंजिस आ रहे, लेकिन रेस्टोरेंट जिहड़ा है अपनी वस्तुओं की कीमत जो भी वह वेजिटेबल सप्लाई कर रहे हैं कस्टमरस में वह कीमत के फूड आइटम के फ्रीकुएंटली चेंज नहीं कर रहे, मेनू कार्ड के फ्रीकुएंटली चेंज नहीं कर रहे। क्यों नहीं चेंज करेगा? क्योंकि रेस्टोरेंट्स के जो फूड प्राइसिस फ्रीकुएंटली चेंज करेगा वेजिटेबल प्राइसिस के मुताबिक तो उन्होंने मेनू कार्ड भी फ्रीकुएंटली जो है चेंज करना पड़ेगा, उसमें उसकी प्रिंटिंग और डिस्ट्रीब्यूशन की कॉस्ट जी इन्नी ज़्यादा पै जानी है कि वह जो सारे का सारा प्रॉफिट है ये ही चला जाए। तो इस तरह की सिचुएशन जी है दूसरी फॉर्म से भी अप्लाई होती है, वो जे इनपुट प्राइसिस के चेंज होते हैं वो अपनी उत्पादन की कीमत के फ्रीकुएंटली चेंज जी नहीं कर सकते अनलैस प्राइस ट्रेंड जी इकोनमी के क्लीयर ना हो सिग्निफिकेंट ना हो, जो क्लीयर है सिग्निफिकेंट चेंज है तो वह चेंज कर रहे हैं फ्रीकुएंटली चेंज नहीं कर रहे। तो केंजियन इकोनमिक जोड़े ने इस रीजनस मीनू कॉस्ट कह देते हैं। तो कस्टमरस भी अकस्टम होंगे सर्टन प्राइस गुड्स एंड सर्विसिज जो परचेज कर रहे हैं, वो एक्सपैक्ट करते हैं कि यही प्राइस लैवल जोड़ा है मार्केट के एग्जिस्ट करे तो अपने मार्केट शेयर को रिटेन करने के लिए कस्टमर की गुडविल बनाई रखने के लिए तो फॉर्म जिहड़ियां ने अपनी वस्तु की कीमत के फ्रीकुएंटली चेंज नहीं कर रही हैं बेशक इनपुट की प्राइस के चेंज हो, तो प्राइस जिहड़ी है वो चेंज कर रही ने स्लोली ओवर टाइम, इस करके एग्रीगेट सप्लाई कर रही है दैट्स स्लोप्स अपवर्ड। हुण जिहड़ा नैक्सट पार्ट है शिफ्ट इन द मीडियम रन एग्रीगेट सप्लाई कर्व, सानूं हुण तक पता लग गया कि एग्रीगेट सप्लाई कर्व जिहड़ी है वह सानूं आउटपुट अते प्राइस लैवल रिलेशनशिप में शो कर, तो किसी भी कीमत के तब्दीली होने के नाल एग्रीगेट सप्लाई कर्व के उत्ते मूवमेंट होंगे। इतने कई फैक्टर्स ने प्राइसिस तो अलावा जेडे कि कुल मंग में प्रभावित करते, जो असी एग्रीगेट सप्लाई कर्व में ड्रॉ करते हैं असी इन सारे फैक्टर्स में कॉन्सटेंट मान लें अते असी रिलेशनशिप लैने सिर्फ वस्तु की कीमत अते उत्पादन के रिलेशनशिप नूं अते इन्हां फैक्टर्स नूं की मानते हैं कॉन्सटेंट मानते हैं। जदों इन्हां फैक्टर दे विच जिन्हां फैक्टर्स नूं असी कॉन्सटेंट मानते हैं एग्रीगेट सप्लाई कर्व बनाते हुए इन्हां विच चेंज आती है इन्हां नूं कॉन्सटेंट नहीं मानते तो एग्रीगेट सप्लाई कर्व दे विच चेंज आ, जिस तरह सब सप्लाई शॉक्स इकोनॉमिक ग्रोथ स्टैगनेशन पब्लिक पॉलिसी नेचुरल डिजास्टर्स बहुत सारे फैक्टर्स ने जिहड़े कि सप्लाई कर्व नूं शिफ्ट करन च योगदान पाते। इन्हां विच सब तो पहला फैक्टर दैट इज द इनपुट प्राइसिस, जदों इनपुट प्राइसिस घट रही हैं मतलब कच्चे माल की कीमत या जड़ियाँ भी इनपुट जो भी मटीरियल असं उत्पादन यूज कर रहे हैं
जो इन प्राइसिस घटती है तो जी उत्पादन की लागत है वह भी घटती है। तो इसका मतलब की हो फॉर्म ज़्यादा उत्पादन कर सकते हैं विद ए गिवन बजट, मतलब सेम बजट के नाल जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन घट गई तो उत्पादन वो ज़्यादा कर सकते हैं। जो उत्पादन ज़्यादा कर सकते हैं तो एग्रीगेट सप्लाई कर्व जी है वो राइट हैंड साइड पर शिफ्ट करेगी। तो इस तरह राइट हैंड साइड पर शिफ्ट करेगी जो तो जिस तरह के पैनल बीच असं देख रहे हैं कि 5.7 डायग्राम तो एग्रीगेट सप्लाई कर्व AS1 तो AS2 शिफ्ट हो जाएगा। इसी तरह जे इनपुट प्राइसिस दे विच वाधा होंदा तो प्रोडक्शन कोस्ट जी इनक्रीज हो जाएगी, जो प्रोडक्शन कोस्ट इनक्रीज हो जाती है तो एग्रीगेट सप्लाई जी कर्व है वह लैफ्ट हैंड साइड पर शिफ्ट हो जाएगी। जिस तरह के पैनल ए असी देख रहे हैं इनपुट प्राइसिस दे विच जी उतार चढ़ाव है ये एक आम फिनोमेना है। तो जी पीरियोडिकल इनक्रीज है मतलब कीमत दे विच लगातार जरा एक कच्चे तेल की कीमत दे विच वाधा होना तो यह साडे इकोनमी नूं कई तरीकों के नाल प्रभावित करता है, ये आम देखने च है। दूसरा फैक्टर जरा है दैट इज़ द टैक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस, उत्पादन तकनीक में सुधार। जदों उत्पादन तकनीक में सुधार होंदा तो असी सेम इनपुट में यूज करके उत्पादन ज़्यादा कर सकते हैं, तो सेम इनपुट में यूज करके उत्पादन के वाधा कर सकते हैं। तो उस जी फर्म की जी प्रोडक्टिविटी है वह की है इनक्रीज हो जाती है, एग्रीगेट सप्लाई कर्व जी है राइट हैंड साइड से शिफ्ट कर देती है। जिस तरह के पैनल बीच थर्ड फैक्टर जरा है दैट इज़ द पब्लिक पॉलिसी। तो सरकार जी है फॉर्म्स में कई तरह की रियायत कई तरह के इंसेंटिव करती है ताकि देश की आर्थिक विकास के वाधा हो सके। ये इंसेंटिवस घट टैक्स दरों में हो सकती है कि उन्होंने टैक्स घट लगाया जा रहा है, जब सरकार वध खर्च कर सकती है उन्होंने उत्ते तो किस तरह वध खर्च कर सकती है कि सड़क बनाती पावर सप्लाई उन्होंने दी कम्युनिकेशन की फैसिलिटीज उन्होंने इनक्रीज करती। इस तरह के जो इंसेंटिवस ने फॉर्म की जी उत्पादन लागत के कमी कर रहे जिस जी एग्रीगेट सप्लाई कर जी है राइट हैंड साइड पर शिफ्ट कर दी। जे गवर्नमेंट की पॉलिसी इस तरह हो उत्पादन की लागत बढ़ने के नाल तो सरकार जड़ा है टैक्स रेट बढ़ा दे, पब्लिक एक्सपेंडिचर जो इंफ्रास्ट्रक्चर से घटा दे, तो एग्रीगेट सप्लाई कर जी है लैफ्ट हैंड साइड पर शिफ्ट कर दिए। तो उस जी एग्रीगेट सप्लाई कर दैट विल शिफ्ट ऑन द लैफ्ट हैंड साइड, दैट इज़ द पब्लिक पॉलिसी। होर फैक्टर जोड़े ने दैट इज़ द रिसेशन। जो मंदी कल का समा हों सुस्ती होंगी है इकोनमी के बिजनेस साइकिल जो एग्रीगेट सप्लाई कर इफेक्ट कर ड्यूरिंग रिसेशन जी इनवेंट्रीज ने जो स्टॉक है वो इकट्ठा हो जाता तो फर्म जो निराशावादी होंगे पैसिमिस्टिक होंगे अपने फ्यूचर के प्रति। उस हालत वस्तुओं और सेवाओं की मंग के ज़्यादा वाधा नहीं होंगे। इस तरह के हालात एग्रीगेट सप्लाई कर जी है वो लैफ्ट हैंड साइड पर भी है शिफ्ट कर देती है। जो इकोनमी के एक्सपेंशन फेज होंगी है बूम होंगे फॉर्म जी ने आशा ऑप्टिमिस्टिक हो जाती है, तो उस हालत एग्रीगेट सप्लाई कर जी है वो राइट हैंड साइड पर शिफ्ट हो जाती है। फोर्थ फैक्टर जरा है नैचुरल डिजास्टर। जो कुदरती कोई विपत्ति आ जाए कोई फ्लड आ जाए जो कोई अर्थक्वेक आ जाए जो कोई होर कोई कुदरती आपत्ति आ जाए तो उस हालत के जी प्रोडक्शन से माड़ा असर पैदा है। जो प्रोडक्शन से माड़ा असर पैदा है तो एग्रीगेट सप्लाई कर जी है वो लैफ्ट हैंड साइड से शिफ्ट कर।
AS1 ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ AS2 ਦੇ ਵੱਲ ਚੱਲ ਜਾਂਦੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਪ੍ਰਾਈਸ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕਿੰਨਾ ਉਤਪਾਦਨ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਉਸ ਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਕਰੇਗੀ। ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਆਫ ਐਨ ਇਕੋਨਮੀ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਆਫ ਐਨ ਇਕੋਨਮੀ ਹੈ ਇਹ ਟੋਟਲ ਸਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਫਾਰਮ ਦੀ ਉਤਪਾਦਨ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲਈਏ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟੋਟਲ ਸਪਲਾਈ ਹੋਏਗੀ, ਉਹ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। ਇਹ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ? ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰਾਈਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਰਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਓਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਉਸ 'ਤੇ ਵੀ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰ ਰਹੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਫੈਕਟ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ 'ਚ ਫਾਰਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪ੍ਰਾਈਸ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਪ੍ਰਾਈਸ ਨੂੰ ਨਿਰਧਾਰਿਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਸ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਮਾਂਡ ਅਤੇ ਸਪਲਾਈ ਫੋਰਸ ਦੁਆਰਾ ਕੀਮਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਸੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੋਨੋਪੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੋਨੋਪੋਲੀ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ 'ਚ, ਓਲੀਗੋਪੋਲ ਵਿੱਚ। ਤਾਂ ਮੋਨੋਪੋਲੀ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਮੋਨੋਪੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਫਰਮ ਮੋਨੋਪੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਈਸ ਮੇਕਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪ੍ਰਾਈਸ ਟੇਕਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਤਾਂ ਮੋਨੋਪੋਲੀ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਫਰਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪ੍ਰਫੈਕਟ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਓਪਰੇਟ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਓਲੀਗੋਪੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੇਮ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅਪਲਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਫਰਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਮਾਰਕੀਟ ਲੀਡਰ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਸ ਹੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਆਊਟਪੁੱਟ ਅਤੇ ਪ੍ਰਾਈਸ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸਮੇਂ 'ਤੇ ਚੂਜ਼ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਤਾਂ ਸਪਲਾਈ ਕਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਮਪਰਫੈਕਟ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਐਗਜਿਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਡਅਪ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਟੂ ਫਾਰਮ ਦਾ ਸਪਲਾਈ ਕਰ। ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਕਲਾਸੀਕਲ ਅਤੇ ਕੇਂਜਨ ਐਗਰੀਗੇਟ ਸਪਲਾਈ ਕਰ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਤਾਂ ਕਲਾਸੀਕਲ ਅਤੇ ਕੇਂਜਨ ਇਕੋਨੋਮਿਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੈ? ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਲਾਸੀਕਲ ਇਕੋਨੋਮਿਸਟ ਅਜੂਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲੌਂਗ ਰਨ ਅਤੇ ਕੇਂਜ ਅਜੂਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸ਼ੋਰਟ ਰਨ। ਅਤੇ ਕਲਾਸੀਕਲ ਇਕੋਨਮੀ ਇਕੋਨੋਮਿਸਟ ਅਜੂਮ ਕਰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਇਕੋਨਮੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਲਰੇਡੀ ਫੁੱਲ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਓਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਕਪੈਸਿਟੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਓਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਜੇ ਹੋਰ ਮੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਹੁੰਦਾ, ਕੁੱਲ ਮੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਤਪਾਦਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਕੁੱਲ ਮੰਗ ਵਧਣ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿਰਫ ਕੀਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਆਲਰੇਡੀ ਇਕੋਨਮੀ ਫੁੱਲ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਪੂਰੀ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ 'ਤੇ ਓਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੀ। ਅਤੇ ਕਲਾਸੀਕਲ ਇਕੋਨੋਮਿਸਟ ਮੰਨਦੇ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਪਲਾਈ ਕਰਵ ਹੈ ਉਹ ਵਰਟੀਕਲ ਹੈ, ਪੈਰਲਲ ਟੂ ਵਾਈ ਐਕਸਿਸ ਹੈ ਅਤੇ ਪੂਰੀ ਕਪੈਸਿਟੀ 'ਤੇ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ 'ਤੇ ਓਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੀ। ਜੇ ਪੂਰੀ ਕਪੈਸਿਟੀ 'ਤੇ ਓਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੀ ਉਸ ਹਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਕੁੱਲ ਮੰਗ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਪੂਰਤੀ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਸਿਰਫ ਕੀਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਹੋਏਗਾ। ਅਤੇ ਜੇ ਕੁੱਲ ਮੰਗ 'ਚ ਕਮੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਪ੍ਰਾਈਸ ਘੱਟ ਜਾਏਗੀ, ਪ੍ਰਾਈਸ ਘਟਣ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਮੰਗ ਆਲਰੇਡੀ ਵੱਧ ਜਾਏਗੀ। ਜੇ ਮੰਗ ਵਧੇਗੀ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏਗੀ ਅਤੇ ਇਕੋਨਮੀ ਦੁਆਰਾ ਫਿਰ ਫੁੱਲ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੇਗੀ। ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਓਪੀਨੀਅਨ ਆਫ ਕਲਾਸੀਕਲ ਇਕੋਨਮੀ। ਅਤੇ ਕੇਂਜ ਆਪਣੀ ਥਿਊਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਨ ਦਾ ਲੌਂਗ ਰਨ ਵੀ ਓਵਰ ਡੈਟ, ਤਾਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੰਸੈਪਟ ਨੂੰ ਸ਼ੋਰਟ ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਅਤੇ ਸ਼ੋਰਟ ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੋਨਮੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਫੁੱਲ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਓਪਰੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ, ਬਿਲੋ ਫੁੱਲ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ 'ਤੇ ਓਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੀਨਸ ਇਕੋਨਮੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੂਰੀ ਕਪੈਸਿਟੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਓਪਰੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ। ਤਾਂ ਸਮ ਗੈਪ ਇਜ਼ ਦੇਅਰ ਬਿਟਵੀਨ ਦਾ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਐਂਡ ਐਕਚੁਅਲ ਜੀਡੀਪੀ। ਜਿੰਨਾ ਇਕੋਨਮੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮੈਕਸੀਮਮ ਉਤਪਾਦਨ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ
इकोनमी जी है उस तो घट लैवल से ऑपरेट कर रही है। घट लैवल से ऑपरेट करने का मतलब की है कि इकोनमी के उत्पादन को बढ़ाने की अक्षमता है, सेम प्राइस लैवल के उत्ते मतलब बिना उत्पादन की लागत में ज़्यादा वाधा होए या केवल वाधा होए जो मन में वाधा होता है तो जी वाधू उत्पादन शक्ति होती है आइडल कैपैसिटी होती है उसको यूज करके ज़्यादा लेबर को लगा के उत्पादन के वाधा किया जा सकता है। जो उत्पादन वाधा होएगा तो इकोनमी जी है पोटेंशियल कैपैसिटी के मुताबिक पोटेंशियल कैपैसिटी के नेड़े पहुँचेगी ज़्यादा नेड़े पहुँचेगी एक्चुअल पोटेंशियल आउटपुट के जो अंतर है वह की है घट जाएगा। इस तरह जी एग्रीगेट सप्लाई कर्व है केस के मुताबिक शॉर्ट टर्म के पैरेलल टू एक्स एक्सिस होएगी हॉरिजॉन्टल होएगी एग्रीगेट सप्लाई कर्व जी लोंग रन के वर्टिकल होएगी वाई स्टार जरा है पोटेंशियल एग्रीगेट सप्लाई को शो कर रही है पोटेंशियल जी डी पी शो कर रहा है। उन्होंने मुताबिक यह नहीं कि असी पोटेंशियल जी जी डी पी है उस लोंग रन जी उत्पादन शक्ति है वो चेंज नहीं कर सकते ये कर सकते हैं जे असी इनपुट ज़्यादा यूज करिए लेबर ज़्यादा यूज करिए कच्चे माल ज़्यादा यूज करिए इंफ्रास्ट्रक्चर ज़्यादा यूज करिए बैटरी यूज करिए जे उत्पादन की तकनीक के भी सुधार करिए विच इज पॉसिबल ओनली इन द लोंग रन। जे असी इन सारे वाधा करते हैं या इंप्रूवमेंट करते हैं या कुछ फैक्टर इंप्रूवमेंट करते हैं तो लोंग रन के जी पोटेंशियल कैपैसिटी है उसनों असी इनक्रीज कर सकते हैं वाई वन स्टार टू वाई टू स्टार उस साल लोंग रन एग्रीगेट सप्लाई कर जी है वो राइट हैंड साइड से शिफ्ट कर देगी वाई वन टू वाई टू। फिर असी डिस्कस किया एग्रीगेट सप्लाई कर इन द मीडियम रन असी पिछले डिस्कस किया है कि जी होरिजॉन्टल कर्व है वो शॉर्ट रन ये भी शॉर्ट रेंज में शो कर रही है शॉर्ट रन में शो कर रही है जिसमें असं केनियन रेंज भी कह दें सी डी जी है क्लासिकल है जिथे इकोनमी फुल इंप्लॉयमेंट ऑपरेट कर रही है कोई प्रोडक्शन एक्सट्रा प्रोडक्शन कैपैसिटी जी नहीं है तो बी सी जरा रेंज है इसमें असं मीडियम रन कह रहे हैं। इस तरह मीडियम रन का कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है रूल कोई लेकिन जनरली 5 to 10 years के पीरियड में असं मीडियम रन कह रहे हैं। तो इस जो डिमांड वाधा होता है तो ज़्यादा मजदूरों के काउंटर लगा के ज़्यादा रिसोर्स यूज करके उत्पादन के वाधा जरा किया जा सकता है उस दे नाल कीमत दे विच ही वाधा हुंदा है परंतु कीमत विच वाधा उन्ना नहीं हुंदा जिन्ना के उत्पाद दे विच वाधा हुंदा तां दैट इज द मीडियम रन जिन्हों असीं मध्यम रेंज जिहड़ा है उह कह दिंदे तां जिथे तक स्लोप ऑफ द मीडियम रन एग्रीगेट सप्लाई कर्व तो क्लासिकल ये मानते थे कि प्राइसिस असी पहला तो एंटीसपेट कर सकते हैं तो जे असी उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय च कीमत 5% वाधा होएगा तो एक्चुअली 5% वाधा होएगा लेकिन केन्स इस गल बिलीव नहीं करते वो कहते भी इनपुट की जी कोस्ट है आउटपुट की जी प्राइस है उन्होंने एक समय का अंतर होता है जे इनपुट की कोस्ट के थोड़े समय के चेंज हो रही है तो आउटपुट की प्राइस के फ्रीकुएंटली जी चेंज नहीं कर सकते क्योंकि जी फर्म की जी क्रेडिटेबिलिटी है वह की है साख ते होंगी है उसको धक्का लगता है।
उन्होंने एग्जाम्पल दी कि जे जे मान लो वेजिटेबल की प्राइस जी इनक्रीज हो जाती है तो जो रेस्टोरेंट ओनर जरा वो अपनी जी फूड आइटम की प्राइस फ्रीकुएंटली चेंज नहीं करता क्योंकि उस जी कस्टमर की जी जी रैपट है जी क्रेडिटेबिलिटी है वह की है उसमें असर पैदा घट फर्क पैदा है और मोर ओवर जो फ्रीकुएंटली अपनी फूड आइटम से चेंज करेगा तो उन्होंने अपना मेनू की जी प्राइस है फूड आइटम की प्राइस फ्रीकुएंटली चेंज करनी पड़ेगी मेनू कार्ड जरा फ्रीकुएंटली चेंज करना पड़ेगा और जी मेनू कार्ड में छुपाने के लिए जी कॉस्ट आएगी वो सारा प्रॉफिट जो खत्म हो जाएगा। फिर असं डिस्कस किया शिफ्ट इन द मीडियम रन एग्रीगेट सप्लाई जी एग्रीगेट सप्लाई कर्व है मीडियम रन के चेंज हो जाती है शिफ्ट हो जाती है राइट साइड पर या लेफ्ट हैंड साइड जे इनपुट प्राइसिस चेंज हो जाए टेक्निकल प्राइसिस चेंज हो जाए या प्रोग्रेस चेंज हो जाए पब्लिक पॉलिसी चेंज हो जाए जे इनपुट प्राइसिस घट जाती हैं तो कोस्ट ऑफ प्रोडक्शन घट जाएगी कोस्ट ऑफ प्रोडक्शन घटने के नाल इहदा मतलब सेम बजट पर फॉर्म ज़्यादा उत्पादन कर सकते हैं उस हालत में एग्रीगेट सप्लाई कर्व जी है वह राइट हैंड साइड पर शिफ्ट हो जाए जे इनपुट प्राइसिस बढ़ जाए तो एग्रीगेट सप्लाई कर्व जी है वह लेफ्ट हैंड साइड पर शिफ्ट हो जाए। इसी तरह जे उत्पादन की तकनीक में भी सुधार हो जाता तो असी सेम इनपुट में यूज करके उत्पादन के वाधा कर सकते हैं एग्रीगेट सप्लाई को राइट हैंड साइड पर शिफ्ट करते हैं। जे सरकार की पॉलिसी चेंज हो जाती है तो गवर्नमेंट टैक्स घट लगा देती है उस जी कोस्ट ऑफ प्रोडक्शन घट जाती है या गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ के एक्सपेंडिचर ज़्यादा कर दी उस दे कारण भी एग्रीगेट सप्लाई कर राइट हैंड साइड पर शिफ्ट करता। ड्यूरिंग रिसेशन प्रोडक्शन घट जाती है एग्रीगेट सप्लाई जी है लेफ्ट हैंड साइड पर शिफ्ट हो जाएगी और ड्यूरिंग बूम एग्रीगेट सप्लाई जी है राइट हैंड साइड पर शिफ्ट हो जाएगी। जे नैचुरल डिजास्टर हो जाते हैं इकोनमी के उस प्रोडक्शन कैपैसिटी जी घट जाएगी एग्रीगेट सप्लाई कर जी है वह लेफ्ट हैंड साइड पर शिफ्ट होगी।